हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल बेरोज़गार इंजीनियर में स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में बताऊंगा वीएन ऐप में अगर आपको भी साउंड प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व किया जाए, आज की वीडियो में ये बताऊंगा। तो वीडियो को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं और स्किप मत कीजिएगा, वरना जो मेथड बताऊंगा वो वर्क नहीं करेगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है ऐप्स में और मैनेज ऐप्स में वीएन ऐप को ढूंढ लेना है। तो वीएन ऐप को जैसे क्लिक करोगे तो ये उसकी परमिशन आ जाएगी। तो आपको क्या करना है, उसकी परमिशन में जाना है और सारी परमिशन आपकी उसको इनेबल कर देना है। तो कोई भी परमिशन को डिनाई मत कीजिएगा। तो कभी कभी हम माइक्रोफोन वगैरह परमिशन को डिनाई कर देते हैं, जिसके बाद उसकी जो वर्किंग में तो हमें प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो जैसे मैं कर रहा हूँ परमिशन सभी इनेबल, आपको भी 1 बाय 1 सारी परमिशन को इनेबल कर दीजिएगा। तो चलिए ये सब करने के बाद हमें क्या करना है, मैं बैक आ जाता हूँ इससे। तो अदर परमिशन होती हैं, इसको भी इनेबल कर दीजिएगा सभी को। और इसके बाद करना है रिस्ट्रिक्ट डाटा यूसेज होता है, उसको ऑफ़ कर दीजिएगा। ऑफ़ करने के बाद फिर से ऑन कीजिएगा, ठीक है। तो ये सब करने के बाद क्या करना है, आपको करना है नीचे स्क्रॉल, नीचे यहाँ पे मिलेगा क्लियर डिफ़ॉल्ट्स, एक बार क्लियर डिफ़ॉल्ट कर दीजिएगा। उसके बाद फोर्स स्टॉप कर दीजिएगा इस ऐप को, और ऐप को फोर्स स्टॉप करने के बाद हमें क्या करना है, क्लियर कैच कर देना है और यहाँ से बैक आ जाना है। और एक बार ट्राई करके देखना है हमारी जो ऐप है उसकी साउंड आ रही है या नहीं। अगर नहीं आएगी तो आगे क्या करना है वो बताता हूँ मैं। तो अगर साउंड फिर भी ना आए तो हमें क्या करना है, स्क्रीन में वापस आ जाना है और प्ले स्टोर को ढूंढना है। जैसे मैंने प्ले स्टोर को यहाँ से ढूंढा, प्ले स्टोर को ढूंढने के बाद हमको यहाँ पे सर्च करना है वीएन ऐप, क्योंकि वीएन ऐप में हमें प्रॉब्लम आ रही है। तो जैसे वीएन ऐप को मैंने सर्च किया, तो अगर आपको अपडेट का ऑप्शन नहीं आया होगा तो आपको अनइंस्टॉल कर लेना है और फिर से इंस्टॉल करना है। अगर अपडेट का ऑप्शन आया होगा तो आपको अपडेट कर लेना है। मुझे अपडेट का ऑप्शन नहीं आया था तो मैंने अनइंस्टॉल कर दिया और फिर से इंस्टॉल करूँगा। तो ये कुछ सेटिंग है जो आपको फॉलो करनी है और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो अगर वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।